सड़क पर ठंड में एक छोटा कैट बॉय कांप रहा था। लोग उसके पास से गुजर रहे थे, लेकिन किसी ने मदद नहीं की। तभी उसे जमीन पर एक 100 रुपए का नोट मिला। उसकी आंखें चमक उठीं। अब वो खाना खरीद सकता था। लेकिन दुकान तक जाते समय उसने देखा एक बूढ़ी बिल्ली भूख से गिर गई थी। कैट बॉय कुछ पल चुप रहा, फिर उसने वही 100 रुपए देकर उसके लिए दूध और रोटी खरीदी। दुकानदार ये सब देख रहा था। उसने मुस्कुराकर कहा, आज से तुम्हें कभी भूखा नहीं रहना पड़ेगा। कैट